दोस्तों आज हमने एम्बियन लाइट लगाई है इस गाड़ी के अंदर और देख सकते हैं आप नेक्सॉन गाड़ी है। नेक्सॉन के अंदर एम्बियन लाइट लगाई है। वो दूसरी गाड़ी खड़ी है टाटा की पंच, उसमें सीट कवर मैटिंग सारा काम करा है ब्रदर। ये एम्बियन लाइट चेक करो, फिटिंग ओके रिपोर्ट है और फिर मैं उसकी वीडियो डाल के दिखाऊंगा भाई। तो स्कॉर्पियो आ गई है हमारे पास, इसके गत्ते गुत्ते करने माल आ चुका है। ये माल रहा, ये गत्ते रहे, ये इसको अब हम करेंगे बेस से टॉप। यहाँ स्टीरियो लगाएंगे, सेंट्रल लॉक लगाएंगे, पावर विंडो लगाएंगे, ये बीच में से हटा के वहाँ लगाएंगे। अरे देखियो मेरे भाई, चेक करियो, चेक चालू करूँगा सारी मैनुअल एक ही डोर से। चेक करो, इधर देखो, पूरी गाड़ी का काम हो रहा है और पूरा अच्छे से। ये गत्ते भी चेंज करवाऊंगा, यहाँ पे स्टीरियो लगवाऊंगा। हाँ, मैं ले आया स्कॉर्पियो। स्कॉर्पियो में करवाया टॉप मॉडल, टॉप मॉडल में लगवाया नए बम्पर, इसके बाद पावर विंडो,